गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई एम डॉक्टर श्रावणी मुखर्जी, लेक्चरर इन बॉटनी, मारवाड़ी कॉलेज. दिस इज चैप्टर 3, प्लांट किंगडम एंड लेक्चर 12. टुडेज टॉपिक इज एंजियोस्पर्म्स, पार्ट 2. इन पार्ट 1 वी हैव ऑलरेडी स्टडीड अबाउट द हैबिटेट्स एंड जनरल कैरेक्टर्स रिगार्डिंग morphology and reproduction of angiosperms. In this class, we'll study about classification of angiosperms and a diagrammatic sketch of life cycle of angiosperms. So regarding classification, students, angiosperms is divided into subclasses. Number 1 is dicotyledonous and number 2 is monocotyledonous. Here you can see this is dicotyledonous and this is monocotyledonous. These are sub group or subclass, whatever you want to say. Now, the dicotyledonous is called dicot plants and monocotyledonous are called monocot plants. Now, angiosperms are divided into two subgroups, dicotyledonous and monocotyledonous plants. Okay. Then, what is dicotyledonous and what is monocotyledonous? So, here you have the comparison between dicot and monocot. In this comparison, the three parts are here. In first part, you are having character. In second, about dicot plants, and third is monocot plants. So, morphology. Regarding morphology, dicot shows taproot. Leaf shows reticulate venation. Flower shows tetra or pentamerous flowers. In monocot, root shows adventitious roots. So here in dicot, it is taproot and here it is adventitious roots. Leaf shows parallel venation in monocot and flower is trimerous flower. Now regarding anatomy, the anatomy means the tissue organization or internal structure of the plant. Here the vascular bundle arranged in a ring. In dicot stem, here the vascular bundle scattered in ground tissue. Number of vascular bundle in dicot is 2 to 6. Number of vascular bundles is more than 6 or many. Cambium present in vascular bundle. Cambium present in vascular bundle. That's why the vascular bundles are called open. Here the cambium absent in vascular bundle and vascular bundle are called closed. Now the cotyledons. Why these plants are called dicot and why these plants are called monocot? So here the number of cotyledons are 2 and 2 means di, so dicot. Here the number of cotyledons in 1 means mono, that's why the plant is called monocot. So student, these are the all the about the differences between dicot and monocot. Now, here you can see a diagrammatic sketch of what? That is the life cycle of a plant, of a angiospermic plant. So, life cycle, regarding life cycle, you have to start from here. तो स्टूडेंट आप देखेंगे कि यहाँ पर हमने फ्लावर से
लाइफ साइकिल को स्टार्ट किया है। तो फ्लावर में हमने आपको पहले ही जब एंजियोस्पर्म का पूरा मॉर्फोलॉजी बताया था, तब आप देखे होंगे कि फ्लावर में एक मेल पार्ट होता है, एक फीमेल पार्ट होता है, ठीक है। और ये जो है ये सारे एक्सेसरी पार्ट है। तो एक्सेसरी पार्ट में क्या हो गया, सेपल पेटल, ठीक है। और ये जो स्टिग्मा, स्टेमेन, स्टाइल, ओवरी, थैलमस, ओवरी, ये चारों जो है ये इसका रिप्रोडक्टिव पार्ट है। तो इसमें मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट कौन है, तो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है स्टेमेन। देख आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टेमेन किस तरह से अरेंज है। यहाँ पर इसका पॉलेन है और ये जो लंबा सा पार्ट गया है इसको फिलामेंट कहते हैं, ठीक है। अब है कि यहाँ पर सबसे नीचे में फ्लावर के बेस में क्या है, एक कप शेप स्ट्रक्चर है जिसके ऊपर में इसका फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम बना हुआ है। इस कप शेपेड स्ट्रक्चर जिसके ऊपर से सारे होल फ्लावर का निकल रहे हैं, इसको हम लोग कहते हैं थैलमस। अब इसके ऊपर में ओवरी है, यहाँ देखिए सेपल है, ये सबसे कलरफुल पार्ट ऑफ द फ्लावर और ब्यूटीफुल पार्ट ऑफ द फ्लावर इज पेटल। तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम कंसिस्ट ऑफ स्टेमेन एंड फिलामेंट और एंड पॉलेन एटसेट्रा। द फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट कंसिस्ट ऑफ ओवरी नंबर वन, नंबर टू स्टाइल एंड नंबर थ्री स्टिग्मा। ओके, नाउ द फ्रॉम पॉलेन यू कैन सी हियर दैट माइक्रोस्पोर मदर सेल इट इज फाउंड ऑन इन साइड द पॉलेन। तो हियर द माइक्रोस्पोर मदर सेल इज द फर्स्ट सेल ऑफ मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और पॉलेन ग्रेन। नाउ यू कैन सी दैट हियर व्हेन द माइक्रोस्पोर मदर सेल इज प्रेजेंट, इट गो अंडरगोज मियोसिस विच फॉर्म ए स्पोर टेट्राड, दिस इज पॉलेन ग्रेन। नाउ द पॉलेन ग्रेन जर्मिनेट, ओके स्टूडेंट्स, पॉलेन ग्रेन जर्मिनेट, इट जर्मिनेट्स बाय फॉर्मिंग ए लॉन्ग स्ट्रक्चर कॉल्ड पॉलेन ट्यूब। द एंटीरियर पोर्शन ऑफ द पॉलेन ट्यूब कंटेन ट्यूब सेल। हियर यू कैन सी द एग्जाइन, द आउटर कवरिंग ऑफ पॉलेन एंड दिस वन इज इनर कवरिंग ऑफ पॉलेन व्हाट व्हिच इज कॉल्ड इंटाइन। एंड हियर द मेन पोर्शन ऑफ द पॉलेन ट्यूब दैट इज द टू मेल गैमेट्स। दीज टू मेल गैमेट्स नाउ रीच्ड टू द फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और ओव्यूल। ओके, बिफोर दिस यू हैव टू सी दैट व्हाट, नाउ बिफोर दिस यू हैव टू सी द हाउ फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम फॉर्म द फीमेल गैमेट। सो हेयर इट इज ओवरी, फ्रॉम हेयर यू कैन सी द ओव्यूल। नाउ द ओव्यूल हैव ओनली वन सेल दैट इज डिप्लॉयड सेल। हेयर यू कैन सी दैट मेगा स्पोर मदर सेल। लाइक माइक्रोस्पोर मदर सेल, हेयर इट इज मेगा स्पोर मदर सेल, इट इज ऑल्सो डिप्लॉयड। नाउ ए मियोसिस डिविजन टेक्स प्लेस इन मेगा स्पोर मदर सेल। फोर हैप्लॉयड सेल्स आर फॉर्म्ड इन विच थ्री सेल्स बिकम डीजेनरेटेड। ये तीनों सेल स्टूडेंट ये
नहीं रहते हैं, ये डिजेनरेट कर जाते हैं, बच जाता है वन हैप्लॉइड फंक्शनल मेगास्पोर। ये जो हैप्लॉइड मेगास्पोर है स्टूडेंट, अब इसमें पहला माइटोटिक डिवीजन होगा जिससे दो हैप्लॉइड सेल बनेंगे। उसके बाद सेकेंड माइटोटिक डिवीजन होगा तो इसमें चार हैप्लॉइड सेल बनेंगे, और थर्ड माइटोटिक डिवीजन के बाद इसमें एक एट न्यूक्लिएट स्टेज बनेगा। इस एट न्यूक्लिएट स्टेज से आप देखिए यहाँ पर ये जो बीच में एट न्यूक्लिएट स्टेज बना था, इससे इस तरह का एक स्ट्रक्चर बनेगा जिसमें एट न्यूक्लियाई जो है वो अलग अलग तरह से अरेंज हो जाएंगे। जिधर इसका ओपनिंग है उसको कहते हैं माइक्रोपाइलर एंड, आप यहाँ देखिए लिखा हुआ है। जिधर इसका ओपनिंग नहीं है, मतलब ठीक ओपनिंग के ऑपोजिट वाला एंड को हम लोग कहते हैं चलाजाल एंड, ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ देखिए। अब इस माइक्रोपाइलर एंड में यहाँ का तीनों न्यूक्लियस अरेंज हो जाएगा, जिसमें बीच वाला एक सेल है और दोनों तरफ दो सीनर्जीड्स हैं। उसी तरह एंटीपोडल एंड, चलाजाल एंड में तीन सेल बनेंगे जिनको हम लोग कहेंगे एंटीपोडल सेल्स। और यहाँ पर बच जाएगा कितना, इधर तीन और इधर तीन, छः। तो एट न्यूक्लियट न्यूक्लियस में कितना बच गया, एट न्यूक्लियाई में दो बच गया जो कि बीच में रहेंगे, और इनको कहा जाएगा पोलर न्यूक्लियस क्योंकि ये दोनों पोल से आके सेंटर में, ये एक पोल और ये एक पोल, यहाँ से आके ये सेंटर में रुक गए हैं और इसको हम लोग कहेंगे पोलर न्यूक्लियाई, ठीक है। ये इसका फाइनल स्ट्रक्चर हो जाएगा ओव्यूल का, या फिर बोल सकते हैं आप एम्ब्रियो सैक का, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिए, यहाँ से फिर से हम लोग पीछे की तरफ जाते हैं तो यहाँ पर पॉलिन ट्यूब के साथ दो मेल गैमिट इसके पास पहुँच रहा है। जैसे ही ये पहुँच जाएंगे तो एक मेल गैमिट इस एक सेल के साथ फ्यूज़ करेगा, दूसरा मेल गैमिट इस दो पोलर न्यूक्लियाई के साथ फ्यूज़ करेगा। तो इसको कहते हैं डबल फर्टिलाइजेशन, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। अब एंड रिजल्ट क्या होगा डबल फर्टिलाइजेशन का, तो जो यहाँ पर फ्यूज़ किया मेल गैमिट एक सेल के साथ, तो वो बनाएगा एक डिप्लॉयड सेल जिसको हम लोग जाइगोट कहेंगे। यहाँ पर जो फ्यूज़ किया इस पोलर न्यूक्लियाई के साथ, इसको कहेंगे प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस। क्या कहेंगे, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस और PEN, और इसी से एंडोस्पर्म बनेगा जब ये जाइगोट से एम्ब्रियो में कन्वर्ट होगा। एंडोस्पर्म क्या होता है स्टूडेंट्स, तो एंडोस्पर्म एक नरिसिंग टिश्यू का ऑर्गेनाइजेशन है जो जाइगोट को या एम्ब्रियो को नरिशमेंट देता है। ओके स्टूडेंट्स, अब यहाँ पर आप देखिए इस तरह से एक सीड बन जाएगा, और सीड बनने के बाद यहाँ पर देखिए आप अच्छी तरह से देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर डबल फर्टिलाइजेशन को मैंने दिखाया है। इसको समझ लीजिए कि यहाँ पर मेल गैमिट, यहाँ पर एक और मेल गैमिट मिलके यहाँ पर PEN बनाया और यहाँ पर बनाया जाइगोट, ठीक है। अब इसके बाद ये एम्ब्रियो चला जाएगा फ्रूट में, फ्रूट में कन्वर्ट होगा, ये फ्रूट में कन्वर्ट होने के बाद सीड निकलेगा, सीड निकलने के बाद फिर सीड का जर्मिनेशन होगा तो एक नया प्लांट बनाएगा। इस तरह से इसका लाइफ साइकिल यहाँ से शुरू हुआ,
एक तरफ मेल दूसरे तरफ फीमेल, फिर दोनों का यहाँ पर फर्टिलाइजेशन हुआ। फर्टिलाइजेशन होने के बाद यहाँ आ गया, यहाँ के बाद यहाँ पर फ्रूट बनता है, फ्रूट बनने के बाद सीड बनेगा, सीड बनने के बाद फिर वो एक नया प्लांट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये लाइफ साइकिल एंजियोस्पर्म का आप ध्यान से थोड़ा प्रैक्टिस कर लेंगे स्टूडेंट्स, तो आराम से आपको ये आ जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पर फिगर बनाया है और जिस तरह से मैंने लेवलिंग किया है, ठीक आप उसी तरह से फिगर बना बना के आप प्रैक्टिस करेंगे, उससे आप समझ भी जाएंगे कि किस तरह से इसका लाइफ साइकिल बना हुआ है। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू।